हेलो गाइस, जय भीम। देखिए आज बारिश हो रहा है एमपी पढ़ापुर में। देखिए आज बताओ, अभी धूप निकला था, अचानक से बादल छा गए ऊपर, काले काले। ये देखिए बारिश होने लगी है अब थोड़ी थोड़ी। अब लग रहा है कि जम से बारिश होगी। चलो बाय बाय दोस्तों, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।